हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द फिनिक्स आर्मी। आज हम लोग 35K के अंदर एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने की कोशिश करेंगे। 35K इससे थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है और देखिए आप लोगों को कैसा लगता है। अगर कोई सजेशन देना है तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। शुरू करते हैं। हम लोगों का जो पहला कंपोनेंट है वो है एनटेक NX 200 कैबिनेट। ये बहुत ही अच्छा एक RGB कैबिनेट है। इसको मैंने खुद AMD कंप्यूटर में देखा था और जब ये बना रहे थे तो बहुत ही अच्छा लग रहा था इसका। एंड इसमें 5 फैन भी सपोर्टेड है और इसका प्राइस बहुत ही कम है, 2550 में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है प्रोसेसर Ryzen 5 2400G हम लोगों ने यहाँ पे लिया। ये एक APU है जिसमें Vega 11 ग्राफिक्स भी आता है। आप लोग इसमें थोड़ी बहुत गेमिंग भी कर पाएंगे। एंड इसका प्राइस है नियरली 13,000 के आसपास। ये भी एक अच्छा है, 4 कोर 8 थ्रेड प्रोसेसर है। और नेक्स्ट हम लोगों के पास दूसरा एक ऑप्शन है प्रोसेसर का, जो है Ryzen 3 1300X। ये 4 कोर 4 थ्रेड CPU है और बेस क्लॉक है इसका 3.4 GHz एंड बूस्ट क्लॉक है 3.7 GHz। और इसका प्राइस है 6,700 के आसपास, जो AMD कंप्यूटर में मिलेगा। अमेजोन में भी मिलेगा, थोड़ा शायद महंगा हो सकता है। आप लोग चेक कर लीजिएगा। एंड रैम में हम लोगों ने चूज़ किया है Corsair Vengeance LPX रैम, जो कि 8 GB का रैम है। और इसका जो बेस क्लॉक है वो 2133 MHz देता है, बट आप इसको अपग्रेड करके 3000 MHz तक आप इसको ले जा सकते हैं। एंड ये 10 इयर्स वारंटी के साथ भी आता है और इसका प्राइस है 3649। नेक्स्ट है हम लोग का हार्ड ड्राइव, जो कि है Seagate Barracuda 1 TB 7200 RPM में चलने वाला एक हार्ड ड्राइव। ये हार्ड ड्राइव हम लोगों के सब जो डेटा है वो स्टोर करके रखेगा और इसका AMD कंप्यूटर में प्राइस है 3000 रुपीज़। नेक्स्ट है हम लोगों के SSD के लिए हम लोगों ने चूज़ किया है Kingston का 24 GB का एक SSD। ये C ड्राइव हम लोग इसमें विंडोज़ इंस्टॉल कर पाएंगे और ज़्यादातर गेम या फिर जो एप्लीकेशन है हम लोग यूज़ करते हैं वो सब हम लोग यहाँ पे इंस्टॉल कर पाएंगे। इसमें बूट टाइम बहुत कम हो जाता है। इसका प्राइस है 2350। मदरबोर्ड के लिए हम लोगों ने चूज़ किया है Gigabyte का B450M DS3H। ये मदरबोर्ड बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड है। इसमें आप 4 रैम स्लॉट आपको मिलेगा और ये इसका जो 4 USB 3.1 बैक पैनल में आपको मिलेगा पोर्ट एंड 4 USB 2.0 भी मिलेगा। एंड फ्रंट में लगाने के लिए आपको 2 मिलेगा 3.1 एंड 4 2.0 का पोर्ट मिलेगा। ग्राफिक्स कार्ड के लिए हम लोगों ने लिया है आसूस RX 570 ग्राफिक्स कार्ड, जो कि 4 GB का है। ये बहुत ही अच्छा ग्राफिक्स कार्ड है। अभी के लिए जो जितना आपका AAA गेम है वो उसके लिए कम से कम 4 GB ग्राफिक्स तो चाहिए ही चाहिए। और ये 13,799 में मिल रहा है और इसके साथ 2 गेम भी फ्री मिल रहा है। पावर सप्लाई के लिए हम लोगों ने लिया है Corsair का GS450 पावर सप्लाई, जो कि 80+ वाट सर्टिफाइड 450 वाट का पावर सप्लाई है और इसका प्राइस है आपका 2375। ये बहुत ही अच्छा एक पावर सप्लाई है। इसमें ये बिल्ड में ये वाला पावर सप्लाई लगेगा। एंड फाइनली Windows 10 प्रोफेशनल वर्सन है। ये हम लोगों ने genuinekeys.com से लिया है और इसमें आपको 17,049 रुपीज़ में ये वाला मिलेगा। इसमें यह डिजिटल वर्जन है। आप ईमेल ID देंगे तो ईमेल में आपको वो कोड दे देगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। और अगर कोई अच्छा लगे तो आप कमेंट में बताइएगा। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।